राधा स्वामी जी की रूहानी साखी भाग चार कुमार दयान यात्रा हूँ होर गहराई विच पहुंच गई सी सिख रहा है कि कि मन शांत किया जा सकता है कि आत्मिक रस्ता से चल के एक सच्चा बंदा बनिया जा सकता है वह हर रोज ध्यान करता हर कदम पर गुरु की सिक्ख्या समझदा एक दिन गुरु ने उन्होंने एक अहम कथा सुनाई समय की गल है कि एक जंगल विच एक भरा शक्तिशाली सिंह अपनी राजपट कायम करने के लिए माण वधा कई होर जंगली जानवर चलते पर एक छोटा कुत्ता जो बहुत ही आदर्श और प्यार करने वाला सी, उस तो हमेशा टकरा लेंदा ये नहीं समझ पाता सो कुत्ता उन्होंने राजके क्यों मुकाबला करता है एक दिन उस सिन ने इस कुत्ते नु बुलाया कहा तो क्यों मेरी विच टकरा लेंदा है कुत्ता ने आदर न उत्तर दिता मेरे वचन कदे किसे तो बिना नहीं हो सकते सिन जी मैं जिथे तक जाऊंगा मेरी आत्मा दे दिशादी हद पक्की है जिवे मैं करदा हां हाँ रूहानी यात्रा का रस्ता है मैं सच्चे गुरमत की हद तक पहुंचया हाँ गुरु ने कहा कुमार यहाँ सू दस है कि सचा अधिकारित शांति प्यार विच है ना कि बारी विच। जिस तरह अपने रस्ते, ते विश्वास रखता है तिवें ही ती अपने मन शांत कर राही अपनी आत्मा जुड़न की कोशिश करो ये सुन के कुमार नज आ गया कि सच्ची ताकत दूसरे व्यक्ति तो नहीं

मैं हर रोज ध्यान करता हाँ पर अजे तक मैं अपने मन नू पूरी तरह शांत नहीं कर पाया इसका की हल है गुरु ने हंजुआ नाल जवाब दिता कुमार ध्यान अते आत्मिक रस्ता किसी एक दिन की कोशिश नाल नहीं मिलता ताते सबर दी यात्रा है हर एक दे अंदर जो जुगत है उस नाल जुड़ना पैंदा है समा लगता है पर जदों तुसी धीरे अपने मन शांत ता अंदर बेहद शांति प्यार जागेगा गुरु ने उसम बात समझाई कादा मछली तालाब विच जीवन जी रही सी। एक दिन उसनु एक महान सिद्धि का दर्शन होया जो उन्होंने उस तीज समुद्र जितना चाहते हो वो पहला अपनी नौका नुंदरखो नु ताकि तुसी लंबी यात्रा कर सस्सा हाँ कुमार तू अपनी आत्मा दी नौका नू लंबी यात्रा ले तैयार कर अते हर रोज वधिक महसूस कर ताकि तू रूहानी मंजिल नू पा सके ए यात्रा नहीं रुकेगी राधा स्वामी जी दी रूहानी साखी भाग छे जिवे जिवे कुमार ध्यान अते गुरमति विच अपनी जिंदगी दा रस्ता स्थिर करदा गया उसने अभव किया कि सचमुच कई अनुभवों तो आगे वह जानता सुरु की मेहर सिखलाई नाल ही अपनी असलीयत पछाण सकता है अते इस तरह कुमार की आत्मिक यात्रा अपने अखीर ते पहुंच गई उसने सच्चाई नू अपनी आत्मा दे अंदर पाया जिथे उसनू एक अजीब प्रकाश अते शांति मिली ओ जा चुका सी उस असल रूहानी दुनिया विच जो बारी संसार तो पूरी तरह वक्री सी निशकरश राधा स्वामी जी दी रूहानी साखी सानू सिखा है कि सच्चा सीखण समझण ध्यान करस्ता तीरे धीरे अंदरूनी अते सच्ची आत्मिक यात्रा राही प्राप्त हुंदा है सच सिर्फ बारी दुनिया विच नहीं सगो अपने अंदर दे हर कोने विच है। गुरु की सिखलाई मेहर नाल ही इस सच नजना महसूस करना